हेलो ऑल स्टूडेंट। तो आज हम लोग रेजिस्टेंस जो हमने लास्ट टाइम पढ़ा था उस रेजिस्टेंस को ऊपर एक छोटा सा वीडियो देख रहे हैं, लगभग 5 से 7 मिनट का वीडियो है ये, ठीक है। और उसके बाद आपको जब इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन होगा तो आप पूछ सकते हैं डायरेक्टली। तो स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग वीडियो, आराम से देखना बिना शोर किए। यू मस्ट हैव ऑब्जर्व दैट द कार रन्स फास्टर ऑन अ स्मूथ रोड इन कंपैरिजन टू अ बम्पी रोड। डू यू नो द रीजन बिहाइंड दिस? This happens because the smooth road doesn't have any obstructions like the bumpy road does. Similarly, in an electric circuit, as the electrons move from one part of the conductor to another, they collide with other particles present in the conductor. Due to this, there is an obstruction in the flow of electrons. These obstructions are called resistance. Resistance acts as an obstruction in the conductor, which opposes the flow of current in the conductor. The property of a conductor to obstruct the flow of electrons is called electric resistance. Electrical resistance offered by conductor transforms some energy into heat energy. This effect of electric current is called the heating effect of electricity. As the resistance increases, the conductivity of a conductor decreases. This is one of the ways to classify a material as conductor or insulator. The SI unit of resistance is ohm, and it is represented by Greek letter omega. So, the electrical resistance is the obstruction offered in the flow of electrons. The resistance of a conductor depends mainly on 4 major factors. These are material of the conductor, length of the conductor, thickness or cross-section of the conductor, temperature of the conductor. We'll conduct an activity to check the factors affecting the resistance of the material. For this activity, we will use 3 different types of material wires: aluminium, silver, and iron. The resistance of the conductor depends on the number of collisions made by electrons in the conductor. Different conductors have different arrangements and concentration of electrons. Let us perform the activity. The materials required for the activity are electric cell, 6 volt to 9 volt, electric bulb, conducting wires of aluminium, silver, and iron of equal length, an ammeter, and a switch. 3 different circuits are made with the help of different conducting wires. Let's click on the switch to check the brightness of the bulb and also the reading of the ammeter. The bulb with a circuit of silver wire is the brightest, and the ammeter shows the reading of 4 amperes. The bulb with a circuit of aluminium wire has average brightness, and the ammeter shows the reading of 2.5 ampere. The bulb with a circuit of iron wire has the least brightness, and the ammeter shows the reading of 2 ampere. This indicates that the current is different in all the 3 material wires. Hence, the resistance of wire depends on the material of the wire. Good conductors of electricity have a higher concentration of free electrons, and such metals offer less resistance. Now, conduct the same experiment with wires of different lengths. Take 3 aluminium wires of different lengths, that is 40 cm, 60 cm and 80 cm. 3 different circuits are made with the help of conducting wires of different lengths. Let's click on the switch to check the brightness of the bulb
and then note the reading of the ammeter. The bulb with a circuit of aluminium wire of 40 centimeter length is the brightest and the ammeter reads 3.5 amperes. The bulb with a circuit of aluminium wire of 60 centimeter length has lesser brightness than the wire of 40 centimeter and the ammeter reads 3 amperes. The bulb with a circuit of aluminium wire of 80 centimeter length has the least brightness and the ammeter reads 2.5 amperes. This shows that the number of collisions of electrons will increase if they had to travel a longer distance, and hence the resistance will increase with the increase in length. Now, again conduct the same experiment with a different thickness of wire. Take three aluminium wires of the same length but of different thicknesses. Let's click on the switch to check the brightness and reading on the ammeter. The bulb with the circuit of the thickest aluminium wire is the brightest and the ammeter reads 4.5 amperes. The bulb with the circuit of medium thickness of aluminium wire has less brightness than thickest wire and the ammeter reads 3.5 amperes. The bulb with the circuit of the least thickness of aluminium wire has the least brightness and the ammeter reads 2.5 amperes. This shows that as the thickness of the conductor increases, the electrons get a larger area to move. सबको समझ आ रही है वीडियो? हैंड रेस करो अगर समझ आ रही है तो. ओके, दो मिनट की और रहती है, खत्म करते हैं इसको फटाफट. As a result, the resistance decreases. Now, take a look at the two circuits whose wires are at different temperatures and have the same material, length and thickness. Wire of circuit A is 35 degrees Celsius and wire of circuit B is at 100 degrees Celsius. The bulb of the circuit of 35 degrees Celsius has more brightness than the bulb in the circuit of 100 degrees Celsius. This is because as the temperature of the wire increases, the electrons in it vibrate more violently. This results in the increase in the number of collisions of the electrons. Hence, the resistance of the wire increases with the increase in temperature. Let us summarize what we've covered. Summarize जरूरत नहीं है, हमें पता है तीन बातें कि भैया अगर resistance जो होगा चार factor पे depend करता है, length, area, material और temperature. ठीक है, तो एक बार दोबारा समझ लेते हैं इसको. This learning unit. समझ आ गया, आई होप सो. ओके, तो अभी आप सबको दिख रहा है, थोड़ा सा ब्राइटनेस कम होगी क्योंकि मोबाइल से नहीं है. ओके, एक मिनट, इसको मैं इधर कर दूं. ओके, तो दो लोगों का इशू था कि वीडियो में प्रॉब्लम आ रही थी. कोई इशू नहीं है, देखो वीडियो प्रॉब्लम थोड़ी कभी कभी आती है इंटरनेट की वजह से, इसलिए मैंने इसको, ये पूरा का पूरा सेशन रिकॉर्ड हुआ है, आप बाद में भी देख सकते हैं. यहां मैंने आपको एक चीज समझाने की कोशिश करी कि प्रैक्टिकली आपको समझ आना चाहिए कि जो रेजिस्टेंस है वायर का वो किस किस फैक्टर पर डिपेंड करता है. तो वायर का रेजिस्टेंस हमने पढ़ा था तीन फैक्टर पर डिपेंड करता है, उसकी लेंथ पे, थिकनेस पे, और तीसरा डिपेंड करता है आपका लेंथ, थिकनेस, एरिया पे,
थिकनेस एक्चुअली एरिया होता है मटेरियल पे, और लास्ट इज टेम्परेचर. टेम्परेचर को भी डिटेल में सिलेबस में नहीं था, तो ये हम लोग अभी तक कर चुके थे. यहां तक कोई डाउट है किसी को तो प्लीज अभी पूछ सकता है. वीडियो नहीं समझ आई हो तो बता दे एक बार. चलिए, तो रेजिस्टेंस का वीडियो के बाद अब हम लोग एनसीईआरटी के एक न्यूमेरिकल पे आते हैं जो हमने लास्ट टाइम छोड़ा था, होमवर्क में दिया था, एंड दैट इज इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल क्योंकि वो आता बहुत है. चलो ये आपका इससे आगे एक मिनट, 12.6 है ना, थोड़ा जूम आउट कर लेता हूँ उसको मैं, थोड़ा सा मेरा व्यू बढ़ जाएगा, बाद में जूम इन कर लेंगे. ये है 12.9, 12 थोड़ा टाइम लगेगा एकदम करता हूँ तो बहुत पीछे पहुंच जाता हूँ. ये वाला है शायद, एक मिनट, ये भी नहीं है. ये बोर्ड में आया था, 12.7 लास्ट ईयर बोर्ड में आया था, 2018 में आया था, लास्ट टू लास्ट ईयर. और पीछे जाते हैं तो यहाँ कहीं होना चाहिए क्योंकि आज हमें करना ये रेजिस्टेंस ऑफ रेजिस्टेंस सिस्टम, ये हमें आज करना है. देखो ये क्वेश्चन देखो जो हमें अभी वीडियो देखा था उसमें कौन कौन से क्वेश्चन बनते रहे. क्वेश्चन नंबर 1, ऑन व्हाट फैक्टर रेजिस्टेंस डिपेंड्स ऑन, चार फैक्टर पे डिपेंड करता है. विल द करंट फ्लो मोर इजिली इन द थिक वायर और थिन वायर, तो थिक वायर में इजी फ्लो हो जाएगा. ठीक है, रजिस्ट अगर ये क्वेश्चन तो मैं कराया था कि अगर रजिस्टेंस को हम लोग सेम रखें और पोटेंशियल डिफरेंस को हाफ कर दे तो करंट पे क्या इंपैक्ट पड़ेगा, करंट भी ऑब्वियस हाफ हो जाएगा. इसके बाद अगला क्वेश्चन था किसकी रजिस्टिव, कौन सा बेटर कंडक्टर होता है भाई, जिसकी रजिस्टिविटी कम अच्छा कंडक्टर, रेजिस्टेंस कम होना चाहिए अच्छा करंट फ्लो करेगा. एंड दैट 12.6 दैट क्वेश्चन, तो मैं जूम आउट जूम इन कर लेता हूँ, प्रॉपर सबको दिख रहा है, दिख ही रहा होगा आपको. तो पहले मैं आराम से क्वेश्चन पढ़ता हूँ दो चार मिनट. जिसकी बुक में देखो, तो सबकी बुक में कई बार ना एनसीईआरटी इसमें चेंज हुई है, तो किसी किसी बुक में हो सकता है कि अलग अलग टाइप का क्वेश्चन हो. चलो बहुत बढ़िया, अभी क्वेश्चन पढ़ रहा हूं, क्वेश्चन सुनना सब लोग बहुत ध्यान से. क्वेश्चन है अ वायर ऑफ गिवन मटेरियल. बच्चों अगर उसने गिवन मटेरियल वर्ड यूज कर दिया, इसका मतलब मटेरियल थ्रो आउट द क्वेश्चन सेम रहेगा. दैट मीन्स देयर नो चेंज इन द मटेरियल. और याद करो मटेरियल से जुड़ी हुई क्वांटिटी होती है रजिस्टिविटी, जिसे हम लोग रो से डिनोट करते हैं, तो रजिस्टिविटी भी क्या रहेगी, सेम रहेगी. तो द वायर ऑफ अ गिवन मटेरियल हैविंग लेंथ एल, उसकी लेंथ एल है, एरिया है ए दिया हुआ है, और रजिस्टेंस है 4 ओम. इच्छा सारा डाटा मैं यहां लिख लेता हूं. ठीक है, तो भैया गिवन रजिस्टिविटी है, तो गिवन मटेरियल है, सॉरी गिवन मटेरियल, तो गिवन मटेरियल हो गया, तो लेट रजिस्टिविटी क्या मान ली उसकी, हमने रजिस्टिविटी मान ली रो. जिसको मेरा बोर्ड नहीं दिख रहा है फिलहाल, अभी जो बच्चे वे काम करेंगे अब मेरे वाले पे क्लिक करेंगे तो बोर्ड दिखना शुरू हो जाएगा. ठीक है, तो रजिस्टिविटी कितनी है, रो हो गई. हाँ, मेरे जो स्क्रीन दिख रही है उस पर क्लिक करोगे तो बोर्ड दिखना शुरू हो जाएगा. आगे रिकॉर्डिंग में शायद नहीं दिखेगा लेकिन लाइव क्लास में दिखता है. अच्छा, इसके बाद लेंथ कितनी दी है उसकी, तो लेंथ आपको दी है एल. क्रॉस सेक्शन एरिया कितना दिया है, क्रॉस सेक्शन एरिया दिया है आपका ए. जिनको लास्ट टाइम भी न्यूमेरिकल क्लियर नहीं हुआ था, उस बार हो जाएगा. ये थोड़ा कंसेप्चुअल क्वेश्चन बोलते हैं इसको हम लोग. आगे कह रहा है व्हाट वुड बी द रेजिस्टेंस ऑफ अनदर वायर ऑफ सेम मटेरियल. ये केस वन है आपका, केस वन. अच्छा, रेजिस्टेंस भी तो रह गया, रेजिस्टेंस कितना दिया है, रेजिस्टेंस दिया है 4 ओम. ओके, ये बात क्लियर हुई सब लोगों को. इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं हम लोग. नेक्स्ट, और एक चीज और सुन लो, जब बच्चे लाइव क्लास देते हैं वो लोग सुन लो. अगर आपको बोर्ड क्लियर नहीं दिख रहा है या कुछ प्रॉब्लम आ रही है या आपने मेरे स्क्रीन पे क्लिक किया तभी बोर्ड नहीं दिख रहा है, तो इसका मतलब है कि आपका इंटरनेट वीक हो सकता है, बाकी कोई इशू नहीं है. वो एक आध बच्चों कभी कभी थोड़ी बहुत देख ले, फ्लक्चुएशन होता है इंटरनेट में, दिक्कत आती है. चलो ये हमें दे दिया. केस टू में क्या बोल रहा है, चलो फॉर्मूला क्या बन जाएगा, फॉर्मूला लिख लेता हूँ. फॉर्मूला बन जाएगा आर इज इक्वल टू रो एल बाई ए, और वी कैन से डेट 4 इज इक्वल टू रो एल बाई ए. ये हमारी इक्वेशन नंबर 1 बन गई. ठीक है, अभी मैं जब दोबारा अभी हटाऊंगा, मैं पूरा क्वेश्चन बस लिख लू पूरा एक बार. इसके बाद केस नंबर 2 क्या बोल रहा है वो, केस नंबर 2. अब क्वेश्चन पढ़ना, क्वेश्चन पे क्लिक करो प्लीज, अगर आप लोग अपने उस पे क्वेश्चन पे क्लिक करो. आएगा व्हाट वुड बी द रेजिस्टेंस ऑफ अनदर वायर ऑफ द सेम मटेरियल हैविंग लेंथ एल बाई टू एंड क्रॉस सेक्शन एरिया 2a. उसने बोला सेम मटेरियल, सेम मटेरियल केस टू के अंदर, तो रजिस्टिविटी क्या हो जाएगी भैया, तो रजिस्टिविटी अगेन रो हो जाएगी, और लेंथ क्या दे है उसने,
लेंथ, लेंथ दी है एल डैश, तो रेजिस्टिविटी रो हो जाएगी लेंथ एल डैश, एल डैश मतलब नई वाली लेंथ, दूसरी वाली, वो कितनी हो जाएगी, वो एल बाई टू दी है। क्रॉस सेक्शन क्या हो जाएगा, क्रॉस सेक्शन एरिया, तो हमने मान लेते हैं ए डैश, वो हो जाएगा ए बाई टू, ओके। थर्ड क्या दिया आपका, लेट, अच्छा लेट रेजिस्टेंस, और मान लेते हैं लेट रेजिस्टेंस, लेट क्यों बोला मैंने, क्योंकि रेजिस्टेंस तो निकालना है उसका हमें, लेट रेजिस्टेंस इक्वल टू आर डैश, तो नया फॉर्मूला क्या आ जाएगा हमारा, आर डैश बराबर रो एल डैश बाई ए डैश, क्योंकि लेंथ में चेंज है, एरिया में चेंज है, लेकिन रेजिस्टिविटी में कोई चेंज नहीं, ये हमारी, अच्छा ये मैं डाटा नोट कर लिया, अब मैं आपको बोर्ड दिखाऊंगा। अब सबको बोर्ड दिख रहा है प्रॉपर, हैंड रेज करो बोर्ड दिख रहा है तो, बहुत बढ़िया। चल तो ये हमारा पहला डाटा, केस टू में सेम मटेरियल है, तो रेजिस्टिविटी रो रही, लेंथ एल डैश मान ली, वो एल बाई टू बोल दिया उसने, एरिया ए डैश बोला, मतलब ए डैश हमने माना, वो ए बाई टू है, और लेट रेजिस्टेंस आर डैश, तो आर डैश बराबर हो जाएगा रो एल बाई ए, रो में मैंने कोई चेंज नहीं करा, बट एल को मैंने एल डैश लिखा, ए को ए डैश, क्योंकि उसमें चेंजेस है। नाउ तो रेजिस्टेंस नया वाला क्या होगा, लेट बिकम रो, और एल डैश कितना है भैया, एल बाई टू है डिवाइडेड बाई, अच्छा यही क्वेश्चन मैं बता दे रहा हूं, अगर किसी के पास एनसीईआरटी 2014 से पहले की होगी, या 2000 मतलब कई बार रिपीट एडिशन भी आते हैं, तो उस वाले केस में क्वेश्चन ऐसे ही लिखा हुआ, उनमें क्वेश्चन लिखा हुआ है व्हाट विल हैपन इफ अ बायर इज डबल ऑन इट, क्वेश्चन ये कह रहा है कि फाइंड द न्यू रेजिस्टेंस ऑफ अ वायर इफ इट इज डबल ऑन इट, तो किसी पे अगर वो वाली एनसीईआरटी है तो मैं आपको समझा दूं कहना क्या चाहता है, उस वाले केस में ना आपके पास ये एक वायर है, बोल रहा है डबल ऑन इट, डबल ऑन इट का मतलब इसने इसको ऐसे कर दिया, डबल ऑन इट, देखो लेंथ क्या हुई, लेंथ हाफ हो गई, और एरिया क्या हो गया, एरिया डबल हो गया। कई लोगों ने पुरानी बुक बोरो करते ना, जैसे कि सिस्टर ने किया था, या कि ब्रदर ने किया था, या रिलेटिव ने किया था, उनकी बुक्स चलाते रहते हैं, क्योंकि एनसीईआरटी बहुत ज्यादा चेंजेस नहीं है, तो एनसीईआरटी ने पहले वो क्वेश्चन उस तरीके से दिया हुआ था, बट आजकल वो क्वेश्चन जैसे मैंने आपको बताया, इसलिए ऐप में आप जो एनसीईआरटी देख रहे हैं बिल्कुल 2021 के लिए है, डोंट वरी अबाउट इट, तो पुरानी अगर किसी पे एनसीईआरटी तो क्वेश्चन का टाइप चेंज होता है, इसलिए अगर आपको एनसीईआरटी पढ़नी तो ऐप में आकर आराम से पढ़ लो, ठीक है, कोशिश करेंगे उसको ऑफलाइन डाउनलोड का जुगाड़ बना रहे हैं, ताकि आपको बार बार इंटरनेट यूज ना हो, बट अभी टाइम लगेगा। चलिए एरिया की बात करते हैं, तो एरिया क्या होगा, लेंथ, सॉरी एक रुको, एक गड़बड़ मैंने कर दी यहाँ पर, लेंथ को हाफ है पर एरिया डबल था, एरिया टू ए था, लॉजिक भी समझो ना, मैंने कहा ना क्वेश्चन का लॉजिक भी समझ जाओ, ब्लाइंडली क्वेश्चन नहीं करना होता, ठीक है, वो क्वेश्चन ऐसे था, ये पूरी वायर थी एक, इसको डबल ऑन इट कर दिया ऐसे करके, इसे लेंथ क्या हो गई हाफ, और एरिया डबल हो गया, एरिया डबल हो गया, तो वही मैंने क्या करना था, तो एरिया डबल है तो लेंथ हाफ है और एरिया क्या है टू ए, ठीक है, डाटा गलत होता है रीचेक कर लिया करो इसलिए आप लोग। अच्छा इसके बाद इसके अपॉन में वन मान लेंगे, अगर आपको फ्रैक्शन करने नहीं आते तो समझो ध्यान से, एक्स अपॉन वाई है, उसके अपॉन में अगर जेड है तो ऊपर फ्रैक्शन के अपॉन में कुछ वैल्यू है तो इसके अपॉन में वन मानेंगे और ऐसे मल्टीप्लाई करेंगे, ये ध्यान रखना, अगर नीचे एक सिंगल वैल्यू है तो नीचे सिंगल वैल्यू थी, हमने फ्रैक्शन मान के उसको ऊपर कर दिया, ठीक है। हाँ क्वेश्चन में ऑलरेडी टू ए दिया हुआ है, ऑलरेडी क्वेश्चन में टू ए दिया हुआ है, हाँ मैंने मतलब मैंने उसको नहीं करा, वो ऑलरेडी क्वेश्चन में दिया हुआ है, मतलब किसी किसी किताब में ना बुक में क्वेश्चन अगर टू ए नहीं दिया होगा तो आपको समझना पड़ेगा, और मैंने आपको पहले बताया था, याद करो वॉल्यूम कंजर्व रहता है, अगर लेंथ हाफ होगी तो एरिया डबल हो जाएगा, ये बात आपको याद है, हैंड रेज करो एक बार, लेंथ हाफ होगी तो एरिया डबल हो जाएगा, ये मैंने आपको पहले भी लास्ट सेशन में बताया था, गुड। अब क्या करेंगे बच्चों, इस एल वन की मल्टीप्लाई इधर होगी और इसकी मल्टीप्लाई यहाँ होगी, ये एरो मत बना देना पेपर के अंदर, पता लगा ये बना के आ जाओ तुम लोग, तो आर डैश कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा रो एल, और इसकी मल्टीप्लाई वन से तो वन में लिख नहीं रहा, डिवाइडेड बाई टू ए की मल्टीप्लाई टू से होगी, दैट बिकम फोर ए, बात क्लियर है, तो आर डैश कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा रो एल बाई ए, और इनटू वन बाई फोर मैंने बाहर निकाल लिया, आई थिंक इतनी मैथमेटिक्स आती होगी, मैं मान के चल रहा हूँ, ये रो में हमारा गंदा बन जाता है, रो ज्यादा खराब बन जाता है, समझ आ रो है ना, तो मैंने क्या किया, वन बाई फोर को अलग कर लिया, ठीक है, और वन बाई और रो बाई एल बाई ए को अलग कर लिया, कोई मैथ में गरीब व्यक्ति हो तो बता दे, दोबारा समझा दूंगा, कोई मैथ में गरीब हो जरा, हो जाते कई बच्चे, हाँ शर्माना नहीं, तो हमें समझ आ गया रो एल बाई ए, रो एल बाई ए है, तो रो एल बाई ए है, तो हमने क्या किया, इस रो एल बाई ए के किसके बराबर, फोर के बराबर है, तो हम क्या बोलेंगे, फ्रॉम इक्वेशन वन, या फ्रॉम इक्वेशन वन, इक्वेशन वन से हमें क्या समझ आया कि इस इक्वेशन वन से रो एल बाई ए के बजाय हम क्या पुट कर सकते हैं, फोर पुट कर सकते हैं, सिंपल, तो अपन ने क्या किया, आर डैश इज इक्वल टू
4 इंटू 1 बाई 4, इसलिए अलग किया था ताकि वो सेपरेट हो जाए बिल्कुल, और 4 से 4 कैंसिल हो गया तो कितना बचा r डैश इज इक्वल टू 1 ओम। सिंपल आंसर। इसके लिए स्टेटमेंट डाल देंगे, वो एनसीईआरटी में लिखी है, हेंस द रेजिस्टेंस ऑफ अ न्यू वायर बिकम 1 ओम। समझ आ गया सबको? देखो इस क्वेश्चन को एक मेथड से और कर सकते थे, वो ये वैसे मेथड आसान है, वो आप मर्जी आप ही कर लेना, ठीक है? इसको लगता है वो जरूरी है, वो रिकॉर्ड से कर लेना, रिकॉर्ड जो बच्चे रिकॉर्डिंग लेना कोई बात ही नहीं, जो लाइव क्लास में बाद में रिकॉर्डिंग देखे कर लेना। देखो अपन क्या करते हैं, इसी इक्वेशन को इक्वेशन नंबर 2 मान लेते हैं। किसको? रो एल अपॉन 4 है, यहां तक सबको समझ आ गया? यहीं से क्वेश्चन को हटा देते हैं, तो यहां पे सब लोग कर चुके ना नोट, ओके यहां तक। अब क्या करते हैं, तो आर डैश इज इक्वल टू रो एल बाई 4 ए, इक्वेशन नंबर 2 होती है हमारी और ये इक्वेशन नंबर 1 है। कुछ नहीं करते, इक्वेशन हम लोग इक्वेशन 2 को डिवाइड कर देते इक्वेशन 1 से। इक्वेशन 2 इज डिवाइडेड बाय इक्वेशन 1, तो डिवाइड कर देते तो यह आता 4 इज इक्वल टू रो एल बाई, ये तो होता भाई इक्वेशन 1 2 ऊपर इक्वेशन 2 नीचे, सिंपल भाई 2 को 1 से डिवाइड कर दिया तो रो एल से रो एल निपट गया, ठीक है, एरिया से एरिया निपट गया, तो क्या बचा, तो r डैश डिवाइडेड बाई 4 इक्वल के इधर तो ये बचा, और यहाँ क्या बचा, 1 ऊपर बचा और 4 नीचे बचा, यहाँ तो कुछ बचा ही नहीं, खत्म हो गया सारा ये। इस 4 को यहाँ ले जाओ तो r डैश बराबर 4/4, तब भी कितना आता 1 ओम आता, तो मैंने एक्स्ट्रा बचा लिया, मैंने तो सिंपल क्या किया रो एल अपॉन ए कॉमन ले लिया, तो क्या बचा 1/4, ये अलग रह गया, तो रो एल अपॉन ए बाई ए है ना, इसमें मैंने 4 रख दिया यहाँ पर, इसके बजाय मतलब मैंने इस वैल्यू के बजाय क्या पुट कर दिया, ये 4 रख दिया, तो इससे क्या रहा 4 से 4 कैंसिल हो गया, हमारा आंसर आ गया 1 ओम। अब समझ आ गया तो बताओ, हैंड रेस करो, अब समझ आ किसी का रह गया तो पूछो। तो बच्चों अब हम लोग 12.5 न्यूमेरिकल के बाद अब लोग हम नए टॉपिक पे आ रहे हैं, टॉपिक ढंग से सुनना, बहुत इंपॉर्टेंट है टॉपिक। पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि रेजिस्टिविटी एक्चुअली क्या होता है, कई बच्चे कंफ्यूज है रेजिस्टिविटी के बारे में, पता नहीं क्या होता है कैसे होता है वगैरह वगैरह। हमारा फॉर्मूला है आर इज इक्वल टू रो एल बाई, सबको समझ आता है कि रेजिस्टेंस क्या है भैया, रुकावट है करंट की फ्लो में, जो करंट जो फ्लो हो रहा है उसमें जो रुकावट आ रही है वो रेजिस्टेंस है। लेंथ सबको पता है, एरिया सबको पता है, रेजिस्टिविटी क्या है, कि रेजिस्टिविटी है क्या। देखो हर मटेरियल की अपनी एक कैपेसिटी होती है कि भैया उसका अगर 1 मीटर स्क्वायर का और 1 मीटर लेंथ का टुकड़ा होगा वो कितनी रुकावट पैदा कर सकता है, उसकी प्रॉपर्टी को हम लोग जो मतलब अगर इसका एरिया 1 मीटर स्क्वायर कर दूं और इसकी लेंथ 1 मीटर कर दूं तब जो इसका रेजिस्टेंस होता है उसको रेजिस्टिविटी कहते हैं। अब तुम देखो रेजिस्टिविटी, हमारे एग्जांपल के लिए मैंने इसका कैलकुलेट किया, इसकी रेजिस्टिविटी आई 5, तो ये 5 किसके लिए है भैया, 1 मीटर लेंथ के लिए, 1 मीटर स्क्वायर एरिया के लिए। यार वैल्यू रखो r बराबर रो 1 मीटर अपॉन 1 मीटर स्क्वायर, तो 1 से 1 कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, तो r इज इक्वल टू क्या आ जाएगा रो, मतलब उस वायर का रेजिस्टेंस, उस छोटी सी वायर का रेजिस्टेंस जिसका लेंथ 1 मीटर है, एरिया 1 मीटर स्क्वायर है, दैट इज कॉल्ड रेजिस्टिविटी। तो रेजिस्टिविटी तो एक बार जो फिक्स हो गई वो फिक्स हो गई, वो तो कहीं बदलती नहीं है। अब जब तक तुम्हारा मटेरियल सेम है तब तक उसका वो रेजिस्टिविटी सेम रहेगी, रेजिस्टिविटी भी रोकती है करंट को और टेम्परेचर बढ़ाने पर रेजिस्टिविटी भी बढ़ती है। अब होता क्या है, अगर रेजिस्टिविटी की वैल्यू बढ़ जाओ, अब तुम इसकी लेंथ बढ़ाओगे ना तो रेजिस्टिविटी तो सेम रहेगी बट रेजिस्टेंस बढ़ेगा, क्योंकि रेजिस्टेंस तो लेंथ के साथ बढ़ता है, एरिया के साथ बढ़ता है, एरिया कम होता है सॉरी। तो हुआ क्या, अगर आप एनसीईआरटी को देखें, मैं दिखाता हूं एक बार एनसीईआरटी में, तो एनसीईआरटी ने पूरी एक टेबल बनाई, उस टेबल के अंदर अगर आपको दिख रहा होगा ये, मैं छोटा करूं उसको, ये टेबल आप लोग बाद में देख लेना, मैं इसको बस आपको आइडिया दे देता हूं। एनसीईआरटी ने पूरी टेबल बनाई और टेबल के अंदर डिसाइड किया कि भैया किसमें से सबसे अच्छा करंट फ्लो हो सकता है। अब इस टेबल में जब हम देखेंगे, सबको टेबल दिख रही है, हैंड रेस करो, गुड, छोटी बड़ी दिख रही होगी, थोड़ा इसे हम लोग जूम कर लेते हैं एक बार, अभी दिख रही है, गुड। अब देखो यहां पर क्या है, जिसकी रेजिस्टिविटी कम है, अंडरस्टैंड करना मेरा, एक एक सेंटेंस क्वेश्चन बनाएगा बोर्ड का, हर एक सेंटेंस ध्यान सुन लेना इस क्वेश्चन को, ठीक है, हाँ प्रॉपर रिकॉर्डिंग चल रही है, 10 बार देख लेना, कभी कभी क्या होगा एक बार लाइव क्लास देखने से चीजें नहीं समझ आती, रिविजन जरूरत पड़ती है, तो रिकॉर्डिंग वीडियो बार बार देख लेना, कई बार हो सकता है रिकॉर्डिंग वीडियो आपको 2 या 3 बार देखनी पड़े, इसलिए आपको अनलिमिटेड एक्सेस है उसका। कंडक्टर में 20 डिग्री सेल्सियस पे हमने यहाँ पर रेजिस्टिविटी रखाई, हमने कहा सिल्वर की है 1.6 × 10⁻¹, इसका मतलब सबसे कम रेजिस्टिविटी किसकी है भैया, सिल्वर की है, उससे ज्यादा किसकी है कॉपर, फिर एल्यूमिनियम, फिर टंगस्टन, फिर निकल, फिर आयरन, फिर क्रोमियम, फिर मरकरी, फिर मैग्नीज एंड सो ऑन। उसके बाद हमने कहा एलॉय,
एलॉय की रेजिस्टिविटी ज्यादा होती है और इंसुलेटर की तो इतनी ज्यादा होती है कि भैया उसमें से करंट पास ही नहीं हो पाता। ठीक है, तो हमने कहा कि रेजिस्टिविटी के बिहाफ पे हमने सारे एलिमेंट्स को तीन कैटेगरी में डिवाइड किया ऑन द बेसिस ऑफ रेजिस्टिविटी। जिनकी रेजिस्टिविटी कम है इसका मतलब उसमें से इजिली करंट फ्लो हो जाता है, उनको हमने कंडक्टर बोला। जिनमें से करंट फ्लो होने में दिक्कत आती है, जिसमें थोड़ी रेजिस्टिविटी ज्यादा है, जैसे ट्रांसलूसेंट, आपको याद हो ट्रांसलूसेंट हमने चर्च पढ़ा था, कुछ करंट पास होगा कुछ ब्लॉक हो जाएगा, जो ब्लॉक होगा वो हीट में कन्वर्ट हो जाएगा, करंट जाएगा कहां, जाता तो कहीं सकता नहीं, करंट एक एनर्जी है, एनर्जी ऑलवेज कंजर्व। तो एलॉयज जो होते हैं उनकी रेजिस्टिविटी थोड़ी सी ज्यादा होती है किससे, एज कंपेयर टू कंडक्टर। और इंसुलेटर की इतनी ज्यादा होती है, लकड़ी हुई, ग्लास हुआ, पेपर हुआ, करंट पास ही नहीं होता उसके अंदर से। यही वाली बात एनसीईआरटी ने ऊपर लिखी, देखो एनसीईआरटी बहुत फॉलो करनी है, एनसीईआरटी की हर एक बात इंपॉर्टेंट है। अब मैं तुम्हें एक छोटी सी बात बताता हूं, ठीक है, एक मिनट रुकना जरा, एक मिनट। तो ध्यान रखना मेटल्स की और कंडक्टर की रेजिस्टिविटी क्या होती है, कम, जो यहां पर लिखा हुआ है 10^-8-6 में होती है, इसलिए वो इजी करंट उसमें से करंट फ्लो हो जाता है। इंसुलेटर लाइक रबर, ग्लास हैव रेजिस्टिविटी इन ऑर्डर 10^12, इतनी ज्यादा होती है, करोड़ों लाखों में होती है। बोथ रेजिस्टेंस रेजिस्टिविटी मेटल वेरी विद टेम्परेचर, और दोनों रेजिस्टेंस और रेजिस्टिविटी दोनों ही वेरी करते हैं, किसके साथ, मटीरियल के साथ वेरी करते हैं। ठीक है, ये समझ आ गया सब लोगों को, ठीक है, क्योंकि बहुत ज्यादा ही इंपॉर्टेंट पैराग्राफ है, इसलिए मैं कह रहा हूं ढंग से सुनना, नहीं समझ आए तो जो लाइव क्लास में प्लीज पूछ लेना। अभी देखो 12.2 जो टेबल नीचे बनी हुई है, दैट रेजिस्टिविटी ऑफ एलॉय इज जनरली हायर एज कंपेयर टू मेटल, इट कंस्टिट्यूएंट मेटल। जैसे कि अगर मान लो एलॉय की बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं, मान लो आपका, देखो किसकी बात करें, जैसे हम लोग जो आपके ना प्रेस, इलेक्ट्रिक प्रेस होती है, उसमें नाइक्रोम यूज करते हैं हम लोग, ठीक है। अब नाइक्रोम किससे मिलकर बनाए, निकेल, क्रोमियम, मैग्नीज और आयरन, कॉन्स्टेटन, ये किससे मिलकर बनाए, कॉपर, निकेल, दो मेटल से ज्यादा मिलकर एलॉय बनता है। तो एलॉय की रेजिस्टिविटी क्या होती है, ज्यादा होती है उसके कंस्टिट्यूएंट, मतलब जिनसे मिलकर बना है उस वाले मेटल से। एलॉय डू नॉट ऑक्सीडाइज, और सबसे बड़ा फायदा इसका क्या है, ऑक्सीडाइज का मतलब जलना, बर्न होना। तो जो प्लास्टिक की प्रेस होती तो क्या होता, एक ही बार यूज कर पाते, इज नॉट ऑक्सीडाइज रेडिली एट हाई टेम्परेचर। तो बहुत हाई टेम्परेचर पे ये बहुत जल्दी से मेल्ट नहीं होते, दिस रीजन आर कॉमनली यूज इन अ इलेक्ट्रिकल हीटिंग डिवाइस, और इसी रीजन की वजह से एलॉय का यूज हम लोग हीटिंग डिवाइस में करते हैं। नाउ क्वेश्चन इज व्हाई एलॉय यूज फॉर मेकिंग हीटिंग डिवाइस, बिकॉज दे आर नॉट ऑक्सीडाइज एट हाई टेम्परेचर। बात समझ आई कि नहीं आई, लाइक इलेक्ट्रिक आयरन, टोस्टर, टंगस्टन इज यूज टू द फिलामेंट ऑफ इलेक्ट्रिक बल्ब। हमने इलेक्ट्रिक बल्ब देखा होगा, इलेक्ट्रिक बल्ब के बीच में जो स्प्रिंग सी होती है ना, तो जो स्प्रिंग होती है, टंगस्टन मेटल होता है बच्चों, जैसे आयरन होता है, क्रोम, टंगस्टन मेटल होता है। वेयर एज कॉपर, एल्यूमिनियम यूज इन द ट्रांसमिशन ऑफ लाइन। देखो छोटी सी बात, देखो ट्रांसमिशन के लिए हम लोग कौन, देखो लाइट, एक बात बताओ, बिजली घर से आपके घर में आनी है, आपके घर से अलग अलग उसमें क्या कहते हैं आपका, उसमें पंखे में जानी है, वहां जानी है, तो वहां हम चाहते हैं कि वहां रेजिस्टेंस कम हो, तो जहां रेजिस्टेंस वहीं पर कम होगा जहां पर रेजिस्टिविटी कम है। तो अच्छा, एक बच्चा बोला मेरे से एक बार कि भैया एक काम करो, सिल्वर ले लेते हैं। मैं कहा तुम्हारे घर में चोरी हुई तो बाकी काम बाद में चुराएगा, पहले वायर चुरा के जाएगा वो। अरे सिल्वर महंगा बहुत आता है ना यार, मैंने सुना था बॉम्बे में एक बार क्या हुआ, बॉम्बे में वो बॉम्बे के जो MTNL होता है, महानगर टेलीकॉम लिमिटेड, उन्होंने क्या किया, लाइन डाली अपनी, तो जो टेलीफोन की वायर उसमें कॉपर बहुत होता है और चांदी के ऊपर से उसमें एक लेयर आती है भाई, जब 1.5 किलोमीटर चोर खोद के वायर उठा के ले गए, सोचो तुम। तो हम लोग इकोनॉमिकल भी देखेंगे ना, सस्ता भी तो पड़ना चाहिए, ये थोड़ी कि सिर्फ अच्छा है तो लगा दो तो ऐसा नहीं कर सकते। इसलिए तो देखो यहां आपने वर्ड पढ़े, मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, तीन वर्ड। पहला, एलॉय की रेजिस्टिविटी ज्यादा होती है, इसलिए हाई टेम्परेचर पे मेल्ट नहीं होते, इसलिए उनका हीटिंग डिवाइस बनाने में यूज करते हैं। दूसरा, टंगस्टन की रेजिस्टिविटी ज्यादा है, इसीलिए उसका यूज हम लोग इलेक्ट्रिक बल्ब के फिलामेंट में करते हैं, वो हाई टेम्परेचर मेल्ट नहीं होता, 3380 होता उसका मेल्टिंग पॉइंट, 3380, और हम लोग 50 डिग्री आने पर हमारी हवा निकल जाती है घर में। तीसरा, कॉपर, एल्यूमिनियम आर यूज फॉर इलेक्ट्रिकल ट्रांसमिशन लाइन, और कॉपर और एल्यूमिनियम की रेजिस्टिविटी देखो कितनी बहुत कम है, बहुत कम है, सिल्वर से तो नहीं कह सकते हम लोग, बट सस्ता भी तो पड़ता है ना, ठीक है, इनकी रेजिस्टिविटी कम है तो इनका रेजिस्टेंस कम है, आराम से करंट पास हो जाएगा, बहुत आराम से पास हो जाएगा, इसलिए इसका हम लोग इलेक्ट्रिकल ट्रांसमिशन लाइन में करते हैं। अब देखो मैंने आपको एक पैराग्राफ पढ़वाया, और आप ये देखो कि कितने क्वेश्चन आपके हो गए देखो ये है आपके क्वेश्चन, तो क्वेश्चन को देखते हैं एक बार। अब एक अगर क्वेश्चन पढ़ना, पहला क्वेश्चन, व्हाई द टंगस्टन यूज फॉर फिलामेंट ऑफ इलेक्ट्रिक लैंप्स, पहला क्वेश्चन खत्म, बिकॉज इसका रेजिस्टिविटी ज्यादा है, हाई टेम्परेचर में मेल्ट नहीं होता है, इसलिए यूज करते हैं। अगला क्वेश्चन, व्हाई आर द
heating वो सॉरी इलेक्ट्रिकल हीटिंग डिवाइस सच एज ब्रेड टोस्टर आयरन मेड फ्रॉम एलॉय बिकॉज एलॉय की रेजिस्टिविटी ज्यादा है वो हाई टेम्परेचर मेल्ट नहीं होते हैं. अगला क्वेश्चन लास्ट वाला देखो व्हाई आर द कॉपर एल्यूमिनियम यूज फॉर एम्प्लॉय द इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसमिशन बिकॉज इनकी रेजिस्टिविटी कम है तो इनका रेजिस्टेंस कम है इसलिए इसमें लाइन पास करंट पास हो जाता है. ये तो चाहिए हमें खराब ना हो. मेरी बात सबको समझ आई कि नहीं आई? हैंड रेज करो प्राउड समझ आई. तो इसके बाद हम लोग रेजिस्टिविटी हमें समझ आने के बाद मैं इसके एक यूनिट और प्रूफ करा दूं आप लोगों को. कई बच्चे इसकी यूनिट ना याद कर पाए तो यूनिट दो मिनट में प्रूफ करा देता हूं मैं. ठीक है तो आपका वो एलॉय वाला कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया सबको समझ आ गया. अब वो सुन लो R is equal to होता है रो एल बाई. ठीक है भाई तो रेजिस्टेंस की यूनिट हमें पता है ओम होती है. ओके रेजिस्टिविटी की तो निकालनी है पता ही नहीं हमें क्या होता है. लेंथ की होती है भैया मीटर स्क्वायर. यहां तक क्लियर है मामला. एरिया की होती है मीटर सॉरी लेंथ की मीटर होती है रियली सॉरी लेंथ की मीटर होती है एरिया की मीटर स्क्वायर होती है. तो हमने क्या किया इस वाले मीटर से मीटर निपटा दिया हो गया भाई दो मीटर थे ना इस वाले मीटर की मल्टीप्लाई कर दी यहां पर तो क्या हो जाएगा ओम मीटर बराबर को. ये डैश है माइनस नहीं है. ठीक है तो रेजिस्टिविटी की यूनिट क्या आ गई ओम मीटर. ये वन मार्क्स का एमसीक्यू क्वेश्चन बन जाता है. इसके बाद हमारा नेक्स्ट टॉपिक क्या है मैं आपसे बिल्कुल करूंगा कि अगला जो क्लास हो 1% मिस मत करना. अगली क्लास होने का मतलब इस चैप्टर में बोर्ड का क्वेश्चन निकल गया तुम्हारा 100% निकल गया उसको तुम रोक नहीं सकते. क्वेश्चन आएगा हमारा सीरीज और पैरेलल के ऊपर. मैं तुम्हें बताता हूं होता क्या है. दुनिया में ये सब रिकॉर्ड तो होगा बात लेकर दुनिया में जितने भी आपके इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं जितने भी इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट होते हैं फॉर एग्जाम्पल टीवी फ्रिज वॉशिंग मशीन वगैरह वगैरह जो भी कुछ है उन सब में कुछ ना कुछ क्या होता है भैया सबके अंदर वायर होती है. कोई बिना वायर का इंस्ट्रूमेंट तो होता नहीं है. वायर अब वायर नहीं होती तो वो एक ग्रीन कलर की प्लेट होती है सर्किट बनाने के लिए. तो सबका कुछ ना कुछ क्या होता है रेजिस्टेंस होता है. तो ओम्स ने क्या बोला कि दुनिया में जितने भी अप्लायंसेज अवेलेबल हैं जब उनको आपस में कनेक्ट करना हो टीवी को टीवी फ्रिज ये सब आपस में जोड़ने हैं ना फिर हम स्विच लगाते हैं उसके लिए तो आपस में भैया आप दो ही तरीके से कनेक्ट कर सकते हो ओनली टू मेथड. वन इज सीरीज कॉम्बिनेशन अदर इज पैरेलल कॉम्बिनेशन. मैं अगली क्लास में वीडियो भी दिखाऊंगा आपको इसकी एक सीरीज कॉम्बिनेशन पैरेलल कॉम्बिनेशन. और बोर्ड के जो आपके एनसीईआरटी एक्सरसाइज है अगर उसमें 16 क्वेश्चन है बच्चों 18 क्वेश्चन है 18 क्वेश्चन में से आप ये समझ लो अभी समझ लो आप और एक्सरसाइज के जो इंटेक्स के 13 एग्जाम्पल है 13 एग्जाम्पल में से लगभग 9 एग्जाम्पल 18 क्वेश्चन में से लगभग 10 क्वेश्चन 19 क्वेश्चन सीरीज पैरेलल के ऊपर ये सारे न्यूमेरिकल सीरीज पैरेलल के ऊपर है. तो अगर आपने अगली क्लास मिस कर दी तो ये बहुत बड़ा बेसिक मिस हो जाएगा क्योंकि कई बार क्या होगा रिकॉर्डिंग वीडियो आप देख लोगे कुछ क्वेश्चन कई बार अटकते हैं ताकि यहाँ क्लियर हो जाए. तो इसलिए मेरी रिक्वेस्ट है आपसे अगली क्लास मिस मत करना. ठीक है हम लोग शुरू करेंगे इसको सीरीज पैरेलल को और बहुत इंटेंस पढ़ाऊंगा तो प्लीज कॉपी पेन साथ लेके बैठे अगर एनसीईआरटी है तो एनसीईआरटी लेके बैठो नहीं है तो ऐप में अवेलेबल है वहां से बाद में देख लेना मैं दिखाई दूंगा. ठीक है तो हम लोग अगली क्लास में मिलेंगे. थैंक यू सो मच फॉर टुडे बाय बाय टेक केयर. ठीक है और अगली और कोई भी क्वेश्चन होगा तो आप मेरे से अगली क्लास में पूछ लेना. लास्ट का टाइम थोड़ा ओवर हो गया. ठीक है ओके बाय बाय.